हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। आज मैं लेके आया हूँ मोबिल शीशा कैसा साफ किया जाता है। और वीडियो सही लगे तो सब्सक्राइब लाइक कमेंट कर देना। एक पेचकस लेना, पेचकस से उसको हल्का सा पुश करना। पुश करोगे तो निकल जाएगा सारा पेचकस से। देखो जैसे जैसे करता हो ध्यान से देखना। हल्का हल्का पुश करो, देखो सारा निकल गया। इसके अंदर से देखना कितना सारा गंदगी निकलेगा। बहुत पूरा काला पड़ गया, देखो शीशा। देखो कितना गंदगी है ना। अब इसको पेट्रोल से धोना धोना पड़ेगा, क्लियर करना पड़ेगा। देखो पेट्रोल से भी धो दिया। अब इसको लगा ट्यूब। अब इसको भी धो देते हैं थोड़ा सा कपड़ा मार के। कपड़े से भी साफ हो गए। भी अब इसको लगा दे रहे हाथ से। हाथ से भी लगा दिया। जब आराम से बैठ गया, कोई जगह दिक्कत ना हो। भाई इसमें ना पेचकस मत लगाना, पेचकस लगाओ तो इसका शीशा टूट जाएगा। और कितना क्लियर हो गया, देखो शीशा पूरा आर पार दिख रहा है अंदर से। आप देखो कितना सुंदर दिख रहा है। देखो मोबिल पूरा दिख रहा है, कितना कम होगा कितना ज्यादा है पूरा दिख रहा है।